अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय मिनी व्लॉग। तो आज अम्मी खाने में बना रही थी चिकन। तो सबसे पहले तेल में प्याज डाल कर अच्छे से उसको फ्राई कर लिया। तो फिर उसमें ऐड किया था चिकन। उसके बाद लहसुन का पेस्ट डाल के उसको अच्छे से भून लिया था। फिर अम्मी ने कहा था आटा गूंदो, फिर हमने आटा गूंदा। फिर हम बाहर आए थे कपड़े देखने, जो हमने कपड़े बाहर धूप में फैलाए कि ये सूखे कि नहीं, पर अभी ये कपड़े सूखे नहीं थे। फिर चिकन भी रेडी हो गया था। फिर मैं आ गई थी किचन में और हमें काटना था सैलेड। तो हमने ले लिया था खीरा, उसका छिलका उतार दिया था और उसके ऊपर से हमने फोक से डिजाइन बनाई। और जब उसको कट किया तो उससे जो शेप निकल रहा था तो देखने में बहुत अच्छा लग रहा था। फिर खीरे को प्लेट में रख दिया था और फिर मैं काटने लगी थी प्याज। आज का व्लॉग यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज।